الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس أنفعهم للناس تمام تعریفیں ہر قسم کی بزرگی ہر قسم کی کبریائی ہر قسم کے تمجید اور تحمید کے کلمات صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات اقدس کے لائق اور سزاوار ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ ہم جیسے عاجز بندے اللہ رب العزت کی کما حقہ تعریف کر ہی نہیں سکتے ہیں، ممکن نہیں کہ ہماری یہ زبان اللہ رب العزت، ذرا تصور کیجئے اللہ رب العزت کی تعریف ہم جیسے انسان مکمل طور پہ کر سکیں، یہ ممکن نہیں ہے میرے بھائیو۔ قرآن مجید آج جن حضرات کو اللہ رب العزت نے سورہ کہف پڑھنے کی توفیق عطا کی ہوگی، سورہ کہف کی ذرا آخری آیتیں آپ دیکھیے، قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي، مجھے نہیں معلوم کہ اس بلڈانا کے آس پاس کوئی جھیل، کوئی ڈیم، کوئی ندی گزر رہی ہے کہ یا نہیں، یہاں کا جغرافیہ مجھے معلوم نہیں، لیکن جو لوگ آپ لوگوں میں سے جو لوگ بھی بمبئی گئے ہوں گے اور بمبئی کا ایک چھوٹا سا سمندر بحر عرب کو دیکھا ہوگا، جو دنیا کے سمندروں میں ایک چھوٹا سمندر تصور کیا جاتا ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں قرآن مجید میں قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي، کہ اگر دنیا میں پائے جانے والے سمندروں کو ہم سیاہی بنا دیں، کیا بنا دیں؟ سیاہی، اور اس سیاہی سے اللہ رب العزت کی تعریف، توصیف، تمجید و تحمید اور بزرگی کے کلمات لکھے جائیں، تو یہ سیاہی، یہ سمندر خشک پڑ جائے گا اور اللہ کے کلمات اور اس کی تعریف اور اس کی توصیف کے کلمات ختم نہیں ہوں گے۔ میرے بھائیوں تصور کر سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں یہ قلم کتنی انک ہوگی، اس میں لکھنے بیٹھے تو سینکڑوں صفحات لکھ بیٹھے اسے ایک ملی لیٹر انک سے،
कहाँ समंदर की अजमत, कहाँ समंदर की उसत, कहाँ समंदरों की ये गहराई। इन सारे समंदरों को रोशनाई बनाकर अगर अल्लाह की अजमत को लिखना चाहे इंसान तो लिख नहीं सकता। ज़रा आप गौर कीजिए तो, ज़रा सोचिए तो, ये कान, इस कान की समात अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ले लें, ये होंठ, ये जबान, इसकी गोयाई अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सल्ब कर ले, ये आँख, इसकी बिनाई अगर चली जाए, ये हाथ पैर, ये सांसों का आना जाना, ये दिल का धड़कना, वफ़ी अनफुसकुम अफला तुबसिरून, और ख़ुद अल्लाह ने तुम्हारी, तुम्हारे नफ्सों में, तुम्हारी जान, तुम्हारे अपनी अपनी जानों के अंदर, तुम्हारी अपनी नफ्स में जो निशानियाँ पैदा किए, अफला तुबसिरून, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता। उस अल्लाह की, उस अल्लाह की तारीफ हम जैसे आजिज़ बंदे कहाँ से कर सकते हैं मेरे भाइयों। ज़रा सोचिए, वो एक गिलास पानी जो प्यास लगती है और हम पीते हैं, वो पानी, वो पानी अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोक लें, है कोई ज़ात जो पानी ला दे। ज़रा तसव्वुर तो कीजिए, अगर वो पानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोक लें, और अगर पानी वो मिल जाए और आप पी लें, और उस पानी को निकलने से अल्लाह रोक दें, ज़रा तसव्वुर कीजिए। हारून रशीद सल्तनत अब्बासिया का एक ऐसा बादशाह एक दिन अपने महल की छत पे खड़े थे, और एक बदली गुज़र रही थी, तो बदली को मुखातब करके कहते हैं कि ए बदली, इम्तरी है सुमाशेत, जा जहाँ जी में आए जाके बरस, जहाँ बरसेगी वहाँ का टैक्स और खराज मेरे ही पास आएगा। एक मरतबा अपने दरबार में बैठे थे और उन्हें प्यास लगी, और मुलाजिम से कहा, मुलाजिम पानी लेकर आया। उनके पास एक आलिम बैठे हुए थे, उन्होंने मुलाजिम को ऐसे इशारे से रोक दिया कि रुक जाओ। हारून रशीद से पूछा कि हारून, अगर ये पानी तुम्हें ना मिले, मैं तवज्जो चाहूँगा, जुमा का दिन है, तवज्जो चाहूँगा, जुमा का दिन है, जुमा के दिन खतीब की बातों को बड़े गौर से सुनना चाहिए। उन आलिम ने हारून रशीद को, बादशाह वक्त को मुखातब करके कहा कि हारून, अगर इस पानी को तुमसे रोक दिया जाए तो तुम इसकी क्या कीमत दोगे। हारून रशीद उतनी बड़ी सल्तनत का बादशाह, अल्लाह ने अक्ल तो दी थी जब तो बादशाहत कर रहे थे, और पानी, वजअलना मिनल माए कुल शयइन हय, जिंदगी का इन्हिसार पानी पर है, अगर पानी ना मिले तो इंसान कहाँ का कहाँ चला जाए। कहा कि मैं इस एक गिलास पानी के लिए अपनी आधी सल्तनत दे दूंगा। आपने कहा पानी पी लो। जब पी चुके तो कहा कि अगर ये पानी अल्लाह ताला रोक दें तो क्या करोगे, तुम्हारे जिस्म से पानी ना निकले। तो कहा सिर्फ पानी निकालने के लिए मैं बकिया आधी सल्तनत दे दूंगा। समझ रहे हैं आप, ये दिन में कितनी दफ़ा आप पानी पी रहे हैं और कितनी दफ़ा वो पानी निकाल, इस पूरे सिस्टम को जो चला रहा है, उस चलाने वाले की कितनी तारीफ़ हम कर पाते हैं, कितनी तारीफ़ हम कर पाते हैं मेरे भाइयों। ज़रा तसव्वुर तो कीजिए, ज़रा कैलकुलेट कीजिए, ज़रा हिसाब लगाइए कि कितने बड़े बड़े एहसानात हैं अल्लाह, पल पल के ये सांसें जो चल रही है, अभी ये कोरोना का माहौल बना हुआ था, ऑक्सीजन की कमी, दुनिया में हंगामा आ गया, दुनिया लरज उठी, एक एक सिलेंडर 25-25, 50-50, बल्कि कई कई जगहों पे 1.5-2 लाख के ये सिलेंडर बिके, वो ऑक्सीजन जो आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ्री में प्रोवाइड कर रहे हैं, फ्री में दे रहे हैं कि नहीं, सांसें आ जा रही हैं ना। अल्लाह की तारीफ की, आज सुबह से कितनी मरतबा किया, आज सुबह से कितनी गिलास पानी पिए, आज कितनी दफ़ा अल्लाह की तारीफ की मेरे भाइयों। तो कुरान उसी तरफ इशारा करके कहता है, कुल्लौ कान अल बहर मिदादन लिकलिमात रब्बी लनफदल बहर क़बल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जिना बिमिस्लिही मददा। मेरे भाइयों, हम मुसलमानों का ये फ़र्ज़ बनता है, हम जिन्होंने अल्लाह की उलूहियत पर हम ईमान लाए हैं, हम जो अल्लाह का बंदा अपने आप को कहते हैं, चाहिए कि हम इस्लाम में मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाएं। उदखुलु फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में मुकम्मल तौर पर दाखिल हो जाओ। और मुकम्मल तौर पर दाखिले का मतलब यह है कि इस्लाम की जो तालीमात हैं, उन तालीमात को हम सुबह शाम अपनी ज़िंदगियों में नाफिज करें। अगर इसे हम नाफिज नहीं कर पाए तो हम
सही मानों में जैसा हमें मुसलमान होना चाहिए, कुरान की बमौजिब, कुरान जैसा मुसलमान चाहता है वो मुसलमान हम नहीं बन सके, तो अलायाज़ बिल्ला अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए, अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें सही और सही ईमान लाने की तौफीक अता फरमाएं। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ तौसीफ़ और तमजीद के बाद हम पर ये वाजिब है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजें। एक ऐसी ज़ात अक़दस जिस पर खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब कहा कि इन्नल्लाह यामरो कि अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ो, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु यसल्लून अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लू अलैहि वसल्लमु तस्लीमा, आपको हुक्म देने से पहले अल्लाह खुद अपने नबी पर सलाम और दरूद भेज रहे हैं। तो हम तमाम मुसलमानों पर ये वाजिब है मेरे भाइयों कि हम हमा वक्त और ख़ास तौर पर जब जुमा का दिन आए, जुमेरात की शाम के बाद से और जुमा के दिन सूरज गुरूब होने तक हमारी ज़बान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद के कलिमात भेजते भेजते हमेशा उससे तर रहना चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम हाज़रीन जुमा, मैंने खुतबे मसनूना के बाद कुरान मजीद की एक आयत आप लोगों के सामने पेश की थी, एक आयत आपके सामने तिलावत की। उस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों को मुखातब करके कहते हैं कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास, ए मुसलमानों, ए ईमान लाने वाले लोगों, तुम दुनिया की बेहतरीन उम्मत हो। कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम दुनिया की बेहतरीन उम्मत हो। उखरजत लिन्नास, मैंने तुम्हें आम इंसानों के लिए पैदा किया है, आम इंसानों के लिए तुम्हें तैयार किया है। देखिए कुरान की इस आयत को ज़रा संजीदगी से अगर हम मुसलमानों का एक बड़ा अलमिया ये है कि बात दूसरी तरफ जा रही है, लेकिन बात आई तो मैं कह दूं कि हम अपने आप को मुसलमान कहते ज़रूर हैं, लेकिन एक मुसलमान होने की हैसियत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ज़ाब्ता अमल हमें दिया था, हम उस ज़ाब्ते को न जानते हैं, न पहचानते हैं, न पढ़ते हैं और न उस पर गौर व फिक्र करते हैं, और नतीजा ये है कि हम सिर्फ आज की दुनिया में आम तौर पर, मैं बुल्ढाना की बात नहीं कर रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान की बात ना करूँ, मैं पूरे आलम इस्लाम की बात करूँ कि मुसलमानों का एक गोसा, उनका गोसा इस सैल हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि तुम्हारी कसरत इतनी होगी जैसे सैलाब के वो जो झाग होते हैं, झाग के मानिंद तुम्हारी कसरत होगी लेकिन उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। क्यों ऐसा होगा? इसलिए कि हम मुसलमानों ने अपना नाम ज़रूर अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान रख लिया है, लेकिन हमारे आमाल जो हैं वो कुरान करीम से मैच नहीं खाते, और मैच इसलिए नहीं खाते कि हमने कुरान करीम को जाना ही नहीं, हमने कुरान करीम को समझा ही नहीं, हमने कुरान करीम को पढ़ा ही नहीं। वो ज़ाब्ते हयात हमें जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खैरे उम्मत कहा, जब हमें ये ड्यूटी है ताकि जब हमें ये लकब दिया, अगर हम, मुझे मालूम नहीं क्या सामने मेरे जो लोग बैठे हैं इनका बैकग्राउंड क्या है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर मैं अपनी फैक्ट्री में किसी एक शख्स को जनरल मैनेजर बनाऊं और कहूं कि आप जनरल मैनेजर हो और आपकी ये ड्यूटीज़ हैं, ठीक है, और जनरल मैनेजर तो बड़ा खुश हो गया, मैं जनरल मैनेजर हूं और ड्यूटीज़ जो मैंने लिख के दिया था उसे तह करके किनारे रख दिया, तो कितने दिन उसे मैं बर्दाश्त करूंगा? आप कितने दिन बर्दाश्त करोगे?
बात समझ में आ रही है मेरी? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको खैर उम्मत कहा और ये आपको ड्यूटीज दी, ये आपको जाब्ता दिया कि खैर उम्मत का मतलब कि तुम्हारी ये ड्यूटी है, तुम ऐसा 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 करोगे और ऐसा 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 ना करोगे, ये तुम्हारा जाब्ता हयात है। मुसलमानों की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि आज अपने आप को मुसलमान कहते ज़रूर हैं लेकिन कुरान से अपने तमाम रिश्तों को काट के रख दिया है। मैं अगर इस भरे पूरे मजमे से सवाल कर बैठूं तो मेरा ख्याल है कि बहुत कम ऐसे लोग मिलेंगे जो कहेंगे कि हाँ हमने कुरान पढ़ा है। आज उसी कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब हमें खैर उम्मत कहा तो खैर उम्मत कह के हमें कहा कि उखरजत लिन्नास, कि सुनो मुसलमानों, हमने तुमको तुम्हारे लिए नहीं पैदा किया है, हमने तुमको तुम्हारे घर के लिए नहीं पैदा किया है, हमने तुमको तुम्हारी जमात के लिए नहीं पैदा किया है, हत्ता कि हमने तुम्हें मुसलमानों के लिए नहीं पैदा किया है। उखरजत लिन्नास कह के इस्लाम ने कहा है कि एक मुसलमान का वजूद सारी इंसानियत के लिए होता है, इंसानियत की फलाह व बहबूदी के लिए एक मुसलमान का वजूद होता है। और इतनी अजीम आयत का वजूद, इतना अजीम तस्वूर दुनिया के पाए जाने वाले किसी मजहब के अंदर आप नहीं पा सकते हैं मेरे भाइयों। इंसानियत की खिदमत का इतना बड़ा तस्वूर कहीं और नहीं मिलता। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर। ये जो हमने आपको आप इंसानियत के लिए पैदा किया है, तुम्हारी ड्यूटीज क्या हैं? तअमुरून बिल मारूफ, तुम इंसानियत को भलाई का हुक्म देते हो, इंसानियत की भलाई का काम करते हो, इंसानियत की भलाई के लिए खड़े हो जाते हो। इंसानियत की भलाई, सबसे बड़ी भलाई इंसानियत की क्या है? इंसानियत की सबसे बड़ी भलाई ये है कि एक इंसान को आप शिर्क और कुफ्र की जलालत और गुमराही से निकाल कर अल्लाह रब्बुल इज्जत की वहदानियत के साथ उसे जोड़ें, उसे याद दिलाएं कि तुम्हारा एक माबूद है, तुम्हारा एक खालिक है, तुम्हारा एक मालिक है और उस मालिक से ताल्लुक, ये असल भलाई है, ये असल कामयाबी है। और सबसे इसमें, इस बाब में, भलाई के बाब में सबसे छोटी भलाई वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमातुल अज़ा अनित तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटा देना। अब ये दो भलाइयों से, एक छोटी सी भलाई, राह चलते हुए आप राह चल रहे हैं, यहाँ अभी हम मस्जिद में आ रहे थे, कहीं गंदगी है, कहीं ईंट है, कहीं पत्थर है, कहीं कुछ पड़ा हुआ है, ये हटा देना, ये आप लोग इसे सोशल वर्क कहते हैं और इस्लाम इसे दीन कहता है। मेरे भाइयों, दीन, दुनिया जिसे सोशल वर्क कहती है, इस्लाम के नज़दीक वो सोशल वर्क नहीं है, वो इबादत है। इस्लाम उसे इबादत कहता है और वो इबादत ऐसी कि अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस याद आ गई कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं आपको बताऊं, जामे मोहम्मदिया में एक मरतबा 4-5 साल पहले प्लांटेशन डे, दरख्त उगाने का की एक तकरीब थी, दरख्त लगाने की, और उस हवाले से मैंने, चूँकि शहर से और दीगर सरकारी ज़िम्मेदारान आने वाले थे, तो मैंने कहा कि इस्लाम का इस सिलसिले में इस्लाम का नज़रिया क्या है, ज़रा देखना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसी हदीस, ऐसी प्यारी हदीस कि दुनिया इसका जवाब नहीं दे सकती, दुनिया में कहीं इसका जवाब नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई मुसलमान कोई दरख्त उगाता है, आप सोचिए ज़रा, एक मुसलमान अगर दरख्त उगाता है, उस दरख्त से अगर कोई इंसान फ़ायदा उठाता हो, या उससे कोई चिड़िया फ़ायदा उठाती हो, या उसके पत्तों से कोई जानवर फ़ायदा उठाता हो, कोई भी फ़ायदा उठाता हो, ये उसके लिए सदका है। सदका, ये जिसे हम सोशल वर्क कहते हैं, इस्लाम ने इसे सदका कह के इबादत का दर्जा दिया है मेरे भाइयों। तो इस्लाम मुसलमानों, सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं कर, चूँकि ये हमारा दीन जो है किसी तबके, किसी गिरोह और किसी फिरके का दीन नहीं है, ये अल्लाह का दीन, अल्लाह के बंदों के लिए, और अल्लाह के बंदों में सिर्फ मुसलमान अल्लाह के बंदे तो नहीं है ना। अल्लाह के बंदे जिस तरीके से मुसलमान हैं, वैसे ही हिंदू भी हैं,
वैसे ही क्रिश्चियन भी हैं, वैसे ही यहूदी भी हैं, वैसे ही दुनिया में रहने वाले दीगर वो सारे इंसान हैं जिन्हें अल्लाह ने पैदा किया है। इस इंसानियत की खिदमत करना मुसलमानों के लिए इबादत का दर्जा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया, आप ज़रा हदीस सुनिए, आप ज़रा हदीस की गहराई में उतरिए, इसका माना और मफहूम सोचिए। हम में से कितने ऐसे हजरात हैं जिनके दिल की ये तमन्ना है कि हम जाके मस्जिद नबवी में एक वक्त की नमाज़ पढ़ लें, है ना? आप मस्जिद नबवी की हैसियत और अहमियत जानते हैं ना? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं इसे कहीं बेहतर समझता हूँ कि मैं किसी अपने मुसलमान भाई की खिदमत के लिए बाहर निकलूँ। ये मेरा बाहर निकलना उस मुसलमान भाई की खिदमत करना, उस मुसलमान भाई की उस ज़रूरत को पूरा करना, ये मस्जिद नबवी में मेरी इस मस्जिद में एक महीने एतिकाफ करने से कहीं बेहतर है। मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने के ख्वाहिशमंद हजरात, आप समझ रहे हैं, यहीं बैठे बैठे मस्जिद नबवी में एक महीने का एतिकाफ अगर हासिल करना चाहते हो तो किसी गरीब का हाथ पकड़ लो, किसी बुढ़िया के सर पर से बोझ उतार कर उसके घर पे पहुंचा दो, किसी गरीब की किसी बीमार की तीमारदारी कर डालो, किसी की दवा इलाज पे खर्चा कर डालो, किसी बिलकते हुए यतीम बच्चों के आंसू पोंछ डालो। और मेरे भाइयों, दुनिया ये आपके सामने, और आज की दुनिया तो इससे कहीं ज़्यादा इस बात की मोहताज है कि मुसलमान खड़े हो जाएं और खिदमत खल्क को। और देखिए, उर्दू में ये लफ्ज़ खिदमत खल्क, जिसे लोग सोशल वर्क कहते हैं, खल्क का मतलब अल्लाह की तमाम मखलूक। एक वाक़या आप तमाम लोगों ने मेरा ख्याल एक सुना ही होगा, बड़ा मशहूर वाक़या है कि एक साहब सफ़र में थे और उन्हें प्यास लगी, देखा कुआं, कहीं एक कुआं है, और फिर उस कुएँ में अपना मोज़ा डाल के वहाँ से पानी निकाल के पानी से सैराब हुए, देखा एक कुत्ता वो गीली मिट्टी चाट रहा था मारे प्यास के। दोबारा उस अपने मोज़े को डाल के पानी निकाला और उस कुत्ते को पानी पिलाया, समझ रहे हैं आप, कुत्ते को पानी पिलाया। उसका ये अमल अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी सारी खताएं बख्श करके उसका नाम उन खुशनसीबों में लिख दिया जो जन्नत के मकीन होंगे। मेरे भाइयों, समझ रहे हैं आप, तो ये है खिदमत खल्क, ये है सोशल वर्क। और आप सोशल वर्क और इस पर आदमी बोलना जाए तो क्या क्या, और क्या हर पहलू, हर लिहाज, हर तरीके से आपको जिधर इस्लामी तालीमात में आप जहाँ नज़र डालेंगे हर जगह ये सोशल सर्विस ही नज़र आएगी। फरमाया कि सहाबे इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैठे हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ोसियों के हकूक़ के बारे में बात कर रहे थे। पड़ोसी का लफ्ज़, पड़ोसी, मुसलमान पड़ोसी नहीं, पड़ोसी। सहाबा कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन कि हमें डर लगने लगा कि कहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विरासत में भी इनका हिस्सा न लिख दें। कहा कि अल्लाह की कसम, वो शख्स मुसलमान नहीं रह सकता, वो शख्स मुसलमान नहीं रह सकता जो पेट भरकर खाना खाए और उसका पड़ोसी भूखा रहे। पड़ोसी, ये नहीं कहा उसका मुसलमान पड़ोसी, पड़ोसी, ये हमारे अखलाक थे मेरे भाइयों। तारीख उठा के पढ़ो, ये उम्मत क्या थी ज़रा सोचो तो सही। मैं आज बताऊं, आज बम्बई की पॉश इलाकों में, बम्बई की अच्छी सोसाइटियों में मुसलमानों को घर नहीं मिलता है मेरे भाइयों। मुसलमान अपने अखलाक, अपने किरदार, अपने अतवार और अपने रोज़मर्रा के मामूलात में यहाँ पहुँच गए, इतना गिर गए कि अब उन्हें कोई अपना पड़ोसी नहीं बनाना चाहता है। लेकिन ज़रा अपनी तारीख उठा के देखिए, एक यहूदी अपना मकान बेच रहा था, ये तारीख ज़रा सोच लीजिए, कहाँ हमारे असलाफ क्या थे। लोगों ने कहा कि भाई आप जो अपने मकान की कीमत मांग रहे हो ये तो मार्केट वैल्यू से कहीं ज़्यादा है, क्या बात है, आपके इलाके में तो घर 5 लाख का मिलता है, अला सबीलिल मिसाल का 5 लाख का मिलता है, आप 15 लाख मांग रहे हो, बात क्या है। कहा मैं भी जानता हूँ कि इस इलाके में घर 5 लाख का है, और दरअसल मेरे घर की कीमत 5 ही लाख है, ये 10 लाख तो मैं पड़ोस की कीमत मांग रहा हूँ। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक पड़ोसी थे, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं आप,
आप क्या थे और कहां पहुंचे। आज कोई आपका पड़ोस बनना पसंद नहीं करता, कल आपके पड़ोस की कीमत लाखों और करोड़ों में हुआ करती थी। कहां गए और क्यों इस नतीजे पे पहुंचे? महज इसलिए कि हमने समझ लिया कि लंबी दाढ़ी रख लेना, कुर्ता पहन लेना, पैजामा पहन लेना, ऊंची टोपी लगा लेना, ये यही मुसलमान का यही मुसलमान हो गया, इस्लामी नाम रख लेना। और मैं तो आगे बढ़कर ये कहूं कि हमने ये समझ लिया कि दीन मस्जिदों में आके सिमट गया है, हम नमाज पढ़ रहे हैं और हम अपने आप को बहुत अच्छा बहुत बहुत सही मुसलमान समझने लगे। मेरे भाइयों, इस धोखे में नहीं, नमाज को अगर अपनी नमाज, चलिए नमाज की बात आ गई तो इस पर कह दूं, अगर अपनी नमाजों को भी चेक करना है, अगर अपनी नमाजों को भी देखना है तो जरा गौर कीजिए कि कुरान मजीद आपकी नमाज के बारे में क्या कहता है। इन्नस्सलातनहानिल्फाहिशाइवल्मुनकर, नमाज तो फैशा और मुनकर काम से रोकती है मेरे भाइयों। हमारा नमाजी यही मस्जिद के गेट पे बीड़ी का आखिरी कश फेंकता है, आता है, नमाज पढ़ता है, बाहर जाके फिर बीड़ी पीने लगता है कि नहीं? सही बात है कि नहीं? झूठ बोलते हुए आता है, कसम खुदा की झूठ बोलते हुए आता है, इसी मस्जिद में आके नमाज पढ़ता है, बाहर निकल के फिर झूठ बोलने लगता है, गीबत करते हुए आता है, नमाज पढ़ता है, फिर जाके गीबत, जिस माहौल से आता है नमाज पढ़ने के बाद भी उसी माहौल में चला जाता है, जबकि कुरान कहता है कि इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, नमाज फैश और मुनकर काम से रोकती है। हमने कौन सी नमाज पढ़ी है मेरे भाइयों जो हमें फैश और मुनकर काम से नहीं रोक सकती? जरा तसव्वुर कीजिए। अरे वो लोगो, अरे मेरी कौम के लोगों, मैं अपने आप को मुखातब करता हूँ, अपनी जात को मुखातब करता हूँ, अपने भाइयों को मुखातब करता हूँ, हम कहाँ हैं? हमने किस चीज़ को अपना दीन समझ लिया? क्या किसको हम धोखा दे रहे हैं मेरे भाइयों, किसको धोखा दे रहे हैं? क्या वक्त नहीं आ पहुँचा है कि हम असल दीन की तरफ हम लौट कर आएँ, असल इस्लाम की तरफ हम लौट कर आएँ और उस दीन को उस तरीके से समझें जिस तरीके से हमारे असलाफ ने, साहब इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने समझाता, और उसके मुताबिक अपने आप को ढालें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन को समझने की, सही मानों में दीन को समझने की तौफीक अता फरमाए, दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और एक मुसलमान होने के नाते हमारी जो जिम्मेदारियां हैं उन जिम्मेदारियों को महसूस करने की और उसके बाद उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।